आजकल सबसे ज़्यादा आदमी जो परेशान हो रहा है गले में दर्द की वजह से, गले में खरांश की वजह से, गले में बलगम की वजह से। आजकल जो ये समय चल रहा है हमारा, इस समय में बहुत ज़्यादा आदमी को डर बना रहा है, भय बना रहा है। कोई पैनिक ना लें, कोई परेशान ना हो। मैं आपको गले में खरांश हो रही है, गले में दर्द हो रही है या सूखी खांसी हो रही है, तो उसके लिए लाजवाब दवाई बताने जा रहा हूँ। इसका प्रयोग करेंगे तो गले की खांसी, गले में जो बलगम आ रहा है वो, और साथ में गले में दर्द हो रहा है और साथ में सांस लेने में दिक्कत हो रही है, वो पूर्ण रूप से ठीक होगी। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर NC पांडे, नवीनचंद्र पांडे, होम्योपैथी पद्धति से, होम्योपैथी विधि से समस्या का समाधान बताने के लिए प्रस्तुत हूँ। आज लेके आया हूँ गले में दर्द, गले में खरांश, सांस लेने में दिक्कत। उसके लिए आपको मैं होम्योपैथी की कुछ मेडिसिन बताने जा रहा हूँ, इनका इस्तेमाल करने से गले में दर्द, सांस लेने की दिक्कतें ये पूर्ण रूप से ठीक होंगी। वैसे तो ये जो मौसम चल रहा है, इस मौसम में बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है, पेड़ों में बौर निकलते हैं, आम के बौर निकलते हैं, लीची के बौर निकलते हैं, जिसकी वजह से भी लगातार पॉलन की वजह से भी हमको इस टाइप की खरांश होने लगती हैं। तो कोई डरने वाली बात नहीं है। गेहूं की मड़ाई भी चल रही है, तो जिसकी वजह से भी लगातार दिक्कतें आती रहती हैं। फिर भी आपको हो रही है, कुछ दवाइयाँ नोट करेंगे तो लाजवाब रिजल्ट आएगा। अगर कुकरी टाइप की खांसी हो रही है, सूखी सूखी, जैसे कुत्ता भौंकता है घूं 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 वाला, ऐसी खांसी हो रही है, तो ऐसे में आप ड्रोसरा का प्रयोग करेंगे। 3-4 बूंदे, 3-4 खुराकें लेंगे, बस, इससे ज़्यादा नहीं लेंगे। मेरा मानना है 3-4 खुराक से ठीक हो जाएगा। इस तरह से गले में अगर सूखी खांसी हो रही है, बार बार झटका सा आ रहा है खांसी का, तो ऐसे में आप हिस्टामिन 30 का प्रयोग करेंगे। 3-4 खुराकें सवेरे और 3-4 खुराकें शाम को लेंगे। मेरा मानना है पूर्ण रूप से ठीक हो जाएगा। अगर गले में कांटे जैसे चुभ रहे हैं, खरांश टाइप की आ रही है, तो उसके लिए आप हिपर सल्फ 200 में 3-4 खुराकें सवेरे, 3-4 खुराकें शाम को ले लेंगे। जैसे एक खुराक ले ली, 10 मिनट का दूसरी ले ली, 10 मिनट का तीसरी ले ली, 10 मिनट का चौथी खुराक ले ली, सवेरे ले ली, इस तरह से शाम को ले ली। इसके अलावा नहीं लेंगे। और साथ में कुछ बाइक को भी आपको बता रहा हूँ, इनका प्रयोग आप लगातार करिए, गले की जो प्रॉब्लम है पूर्ण रूप से ठीक हो जाएगी। एक फेरमफॉस 6x में, और साथ में काली म्यूर 6x में 8 से 10 गोली गर्म पानी में घोलते हुए, गरारा करते हुए पीना है इसको। 8 गोली 10 गोली फेरमफॉस की, 8 गोली 10 गोली काली म्यूर की गर्म पानी में गरारा करते हुए पिएंगे, तो मेरा मानना है जो गले में चुभन हो रही है वो टोटल चीज़ें ठीक हो जाएंगी, और गले में बलगम हो रहा है वो भी ठीक हो जाएगा। अगर गले में बहुत ज़्यादा दर्द रह रहा है और साथ में फीवरिश भी है, तो टॉन्सिलेट जो इन्फेक्शन होता है गले में, तो ठीक करने के लिए टॉन्सिलेट ले लेंगे HCL कंपनी का, या अन्य कोई कंपनी का भी आप ले लेंगे। इसकी भी आप 3-3 गोली लेंगे, 3 से 4 गोली सुबह शाम गरारा करते हुए उसको पी लेंगे। अगर ज़्यादा दिक्कत हो रही है तो 3 से 3 बार गरारा कर लेंगे, और अगर 3 बार 4 बार 5 बार अपने हिसाब से इसको सेट कर लीजिएगा। गरारा लगातार करते रहेंगे तो बहुत अच्छा फायदा होगा। थोड़ा सा फिर से एक बार बता रहा हूँ, अगर सूखी, तेजी से बताऊँगा, सूखी खांसी हो रही है तो आप ड्रोसरा का प्रयोग करेंगे कुकरी खांसी में। अगर झटके वाली खांसी हो रही है कि बार बार झटके आ रहे हैं खांसी को, हिस्टामिन का प्रयोग करेंगे। इस तरह से खरांश वाली खांसी हो रही है तो साथ में हिपर सल्फ का प्रयोग करेंगे। साथ में काली म्यूर और फेरमफॉस का गरारा लगातार करते रहेंगे। गले में ज़्यादा दर्द हो रही है तो ऐसे में आप टॉन्सिल का प्रयोग कर सकते हैं। मिलाते हुए गर्म पानी में घोल के गरारा करते हुए पिएंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। नए वीडियो के साथ में फिर मिलता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार।